डस्ट ऑफ स्नो। डस्ट ऑफ स्नो एक कविता है जो कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा लिखी गई है। यह कविता कक्षा 10वीं की बीहाइव पुस्तक की एक कविता है। आइए ये कविता पढ़ते हैं। The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree। इसका अर्थ है, एक कौवे ने सरल या धतूरे के वृक्ष से मेरे ऊपर बर्फ के कण जिस तरीके से हिलाकर गिराए। यहाँ हेमलॉक ट्री का अर्थ है धतूरे का वृक्ष और डस्ट ऑफ स्नो का अर्थ है बर्फ के कण। आगे पढ़ते हैं। Has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued। बर्फ के कणों के कवि पर गिरने से कवि का मूड बदल गया और दिन का कुछ हिस्सा जो कि गुस्से के कारण खराब होने वाला था वो बच गया। यहाँ रूड का अर्थ है गुस्से में था। इस कविता का सारांश ये है कि कवि गुस्से में एक हेमलॉक ट्री के नीचे बैठा हुआ था। अचानक उस हेमलॉक ट्री यानी धतूरे के वृक्ष के ऊपर एक कौवा आकर बैठता है और कौवे के आकर उस वृक्ष पर बैठने के कारण उस पर जो बर्फ़ पड़ी हुई थी वो बर्फ़ कवि के ऊपर गिर जाता है और ये जो बर्फ़ की बारिश कवि के ऊपर होती है, इस वजह से कवि का मूड जो गुस्से में था वो ठीक हो जाता है। इसी तरह के और वीडियोस के लिए मुझे प्लीज़ सब्सक्राइब करें।